हाय फ्रेंड, मैं दीपक। आज हम बात करने वाले हैं महिंद्रा एक्सयूवी 500 के बारे में। इस गाड़ी में एक आवाज़ आ रही है। एक मिनट पहले हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद जब स्टीयरिंग को लेफ़्ट या राइट साइड घुमाकर गाड़ी आगे बढ़ाई जाती है, आगे पीछे की जाती है गाड़ी, तो इसमें से कुछ खटखटाहट की आवाज़ आती है। तो कभी कभी दोस्तों सीधे चलने पर भी आवाज़ आती है। और उसके बाद जब हमने गाड़ी को नीचे हिस्से पर देखा तो कुछ हमें कमियां दिखी। आइए चलते दिखाते हैं आपको गाड़ी के नीचे साइड में। देख रहे होंगे ये गियरबॉक्स आयल से भीगा हुआ है, गियर आयल से। ना तो इसकी एक्सल की आयल सील लीकेज है और ना ही ये कहीं से जॉइंट से लीकेज है। ये नीचे चेचिस के बगल या जो चेचिस है इसके बगल से हल्का सा चिटका हुआ है। यहीं से दोस्तों धीरे धीरे आयल गिर रहा है और यहीं से दोस्तों आवाज़ भी आ रही है खटखटाहट की। तो चलते हैं गियरबॉक्स को नीचे लेते हैं और दिखाते हैं आपको कि क्या ख़राबी है इसमें। निकालो भैया इसके गियर बॉक्स को बाहर। अभी इसका गियर बॉक्स गाड़ी से बाहर कर लिया है हमने और ये रहा इसका गियर बॉक्स। चलते हैं अभी इसको छुट्टा करते हैं और देखते हैं कि कौन सा गियर टूटा है या फिर कौन सा पार्ट डैमेज है जिसकी वजह से आवाज़ कर रहा था। तो आइए चलते हैं, पहले इसको हम खोलते हैं। सबसे पहले हमने ऊपर की प्लेट को निकालने के लिए सारे बोल्ट खोला तो देखा कि इसमें सारे बोल्ट कंपनी के टाइट हैं और सारे बोल्ट भी अभी कंपनी के ही लगे हैं। इससे ये होता है कि महिंद्रा वालों ने कितना मजबूत अपना पार्ट बनाया है कि अभी तक इसका गियरबॉक्स भी नहीं खुला। बाकी गाड़ी है, चलती है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती रहती है जोर जबरदस्ती करने पर। देख रहे होंगे कि सारे बोल्ट अभी कंपनी वाला ही है और कंपनी वाला बोल्ट भी लगा है। फिलहाल इसको यहीं छोड़ते हैं। अब आते हैं मेन पॉइंट पर, दिखाते हैं आपको कि क्या फॉल्ट है इसमें। यहाँ से ज़्यादा ध्यान देना होगा। देख रहे होंगे ये है इनपुट शॉफ्ट, जिसे हम काउंटर शॉफ्ट भी बोलते हैं और इसी पर गियर चलता है हमारा। और ये रहा हमारा फर्स्ट गियर, ये सेकंड गियर, ये थर्ड गियर, ये फोर्थ गियर और ये इसमें फिफ्थ गियर, ये सिक्स गियर है और लास्ट में ये हमारा बैक गियर ड्राइव है। इन सब गियर में ना तो कोई ख़राबी है, ना कोई पार्ट डैमेज है, ना कोई चेंजर प्रॉब्लम है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको हम यहीं पर छोड़ते हैं। एक बार क्राउन भी चेक कर लेते हैं। जब हमने लास्ट में क्राउन को देखा तो जहाँ से ऑयल लीकेज कर रहा था ठीक उसी के सीधे पर अंदर की साइड से ये हमें टुकड़ा दिखा। 2-3 टुकड़े दिख रहे होंगे आपको अंदर की साइड में। पहले है क्राउन असेंबली को हटाओ भैया, तो आराम से, हाँ आराम से हटाओ, बस ऐसे रख दो। क्राउन हटाने के बाद ये साफ देख रहे होंगे 2 से 3 टुकड़े में टूटा हुआ है। थोड़ा मोटा दिख रहा है, ऐसा मालूम होता है कि जैसे क्राउन का स्टार हो। और ये सीधे यहीं पर रुका हुआ था जहाँ से आपका ऑयल लीकेज था। देख रहे होंगे ये हाउजिंग चिपका हुआ है पूरा बाहर तक। काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से झटका लगाया ऐसा लग रहा है। और यहीं से दोस्तों पूरा ऑयल लीकेज कर रहा था। ये तो अच्छा हुआ समय पर पता चल गया आवाज़ की वजह से, नहीं तो पूरा ऑयल गिर जाता और सीज हो जाता गियर बॉक्स। आवाज़ तो लेफ़्ट या राइट दोनों पे काटने पर आ रही थी, लेकिन सबसे ज़्यादा लेफ़्ट साइड पे स्टीयरिंग पर आवाज़ आ रही थी, लेफ़्ट साइड काटने पर। और देख रहे होंगे लेफ़्ट साइड का क्राउन स्टार भी टूटा हुआ है, एक दाता टूटा हुआ है। और ये दूसरा दाता रहा दोस्तों, ये दूसरा दाता इसका टूटा है, जिसी की वजह से दोस्तों जब गाड़ी पर लोड पड़ता था तो खटखटाहट की आवाज़ आती थी। बाकी कहीं से प्रॉब्लम नहीं है, बस यहीं से प्रॉब्लम है इसका स्टार टूटने की वजह से।
कस्टमर की प्रॉब्लम भी यही थी। उनका कहना था कि 2 से 3 दिन पहले गाड़ी कहीं गीली मिट्टी में फंस गई थी लेफ़्ट साइड चक्के से। काफ़ी परेशान होने के बाद गाड़ी नहीं निकली, तो उन्होंने गियर के सहारे झटका मार मार कर गाड़ी निकाली थी, तभी से ये आवाज़ आ रही थी। और जब हमने गियर ऑयल को निकालने के लिए नीचे का बोल्ट खोला तो उसमें से काफ़ी ज़्यादा हमको बुरादा दिखा लोहे का, जिसकी वजह से क्राउन के बाकी गियर या दांते पर थोड़ा कट का निशान बन गया है, जिसकी वजह से हम पूरा क्राउन सेट नया डालने वाले हैं। तो चलते हैं, पहले हम क्राउन सेट को लगाकर दिखाते हैं आपको। तो अभी इसका पूरा क्राउन सेट हमने नया लगा दिया है, देख रहे होंगे। गियर भी लगा दिया, इसका चेंजर भी लगा दिया है और पूरा कंप्लीट कर दिया है, देख रहे होंगे। पूरा सेट हमने कंप्लीट करके रखा है। इसमें बस ऊपर की हाउजिंग लगाना बाकी है, ये रही इसकी हाउजिंग, यही लगाना बाकी है, बाकी पूरा कंप्लीट हो गया है। और ये रहा इसका पुराना क्राउन, जिसका दाता टूटा हुआ था, 2 दाता टूटा हुआ था इसका। इसको हटाकर हमने नया सिंबल फिट कर दिया है कंप्लीट मंगवाकर। इसको हटाते हैं अभी और नया लगा दिया है। तो चलते हैं, अभी हम पूरा फिटिंग करते हैं और गाड़ी रनिंग करके दिखाते हैं आपको कि क्या पोजीशन है, क्या गाड़ी की स्थिति है, सब बताएंगे कि कैसी गाड़ी चल रही है, आवाज़ कैसी है, पहले से अच्छी है या पहले से ख़राब है। तो पहले हम कंप्लीट करके दिखाएंगे। तो दोस्तों, गाड़ी हमने रनिंग करके गाड़ी चलाकर हमने चेक कर लिया है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई खटपट की आवाज़ नहीं है, बढ़िया चल रही है गाड़ी, मक्खन जैसा गेयर भी लग रहा है। इसके पहले दोस्तों जो खटखटाहट की आवाज़ आ रही थी वो सारी आवाज़ बंद हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी पहले गाड़ी चलती थी तो जो गेयर टूटा हुआ था उस पोजीशन पर हमारा जब चक्का जाता था तो खट से छोड़ देता था और उसी पर आवाज़ करती थी। अब कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बढ़िया स्मूथ चल रही है गाड़ी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।